हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे हर्बल टी। हर्बल टी आपकी इम्यूनिटी को बहुत बूस्ट करती है और आपको रेगुलर पीना चाहिए। इससे आपकी बॉडी डिटॉक्स भी होती है, प्लस आपका वेट रिड्यूस भी होता है। इम्यूनिटी तो बूस्ट होती है। इसमें जितने भी हम चीज़ें यूज़ कर रहे हैं वो सारी ही आपको वेट लॉस और इम्यूनिटी बूस्ट करने में बहुत ही हेल्पफुल है। तो सबसे पहले हमें चाहिए 2 कप पानी, एक ग्रीन टी बैग, तुलसी लीफ, तुलसी के पत्ते, हाफ लेमन, आधा नींबू, ये थोड़ी सी अदरक मैंने ग्रेट की हुई है, और ये है दालचीनी। चलिए तो आइए चलिए बनाना शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने पानी बॉईल होने रख दिया है और हमारा पानी बॉईल हो गया है। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे अदरक, जिंजर, देन तुलसी के पत्ते, उसके बाद हम डालेंगे दालचीनी। हम इसको बॉईल होने देंगे और बॉईल जब अच्छे से हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे। जैसे आप देख रहे हैं बॉईल हो रहा है, तो थोड़ा 2 मिनट इसको बॉईल होने दें आप। अब हम इसमें डाल देंगे टी बैग और गैस ऑफ कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करके इसको छान लेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारी हर्बल टी रेडी है। अब इसमें हम डालेंगे लेमन। मैं यहाँ पे हाफ लेमन का यूज कर रही हूँ, एंड हनी। अगर आप चाहें तो हनी डाल सकते हैं, अगर आप अवॉइड करते हैं तो आप अवॉइड कर सकते हैं। और हनी वैसे हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होता है, तो मैं 1 चम्मच हनी डेली लेती हूँ, तो मैं इसमें हनी डाल रही हूँ। ये जो लेमन का सीड है इसे निकाल देता हूँ। ये मेरी हर्बल टी रेडी है। प्लीज़ इसको डेली बनाकर पिए, इससे आपकी इम्यूनिटी बहुत बूस्ट होगी। जबकि आजकल कोरोना वायरस का डर हर किसी के मन में है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। बाय बाय, हैव अ गुड डे अहेड।